एक दिन एक किसान खेत में काम कर रहा था। अचानक उसे झाड़ियों से किसी के रोने की आवाज आई। वो पास गया, वहाँ एक छोटी बकरी कांटों में फंसी हुई थी। किसान ने प्यार से उसे निकाला और घर ले आया। वो रोज उसे घास खिलाता और उसका खूब ध्यान रखता था। एक दिन खेत में काम करते वक्त पीछे से आवाज आई, सावधान, सांप पीछे है। किसान तुरंत हट गया और सच में सांप वहीं था। वो हैरान रह गया। ये आवाज किसी इंसान की नहीं बल्कि उसी बकरी की थी। अब किसान समझ गया कि बकरी जादुई और बोलने वाली है। उस दिन से किसान और बकरी